अस्सलाम दोस्तों दोस्तों देखो पहला हमारा शिकार बाघ का बच्चा ए मेरी गलोली दोस्तों ये आके नहीं है हराम बने पूनी ये बता ते उन्हें कि हराम है एक को मारे उन्हें वीडियो में नहीं पढ़ा सके मैं अपना निशान बनाना होता हूं ते एक को छुड़ा रहा है इंशाल्लाह ये दोस्तों मेरे भिरा में ये खुली हो रही उन्हें दे कबूतर दी ये छोड़ के दे पाए को ए बैठे हा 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 ये कबूतर पर ये तो बच्चा है बाघ पूरा है बड़ा है ये छोटा कर है हराम और को पकड़ने वाला को छोड़ना है एक पल में मारे वाला सट ठीक है ये इतना नहीं लगी जान लेवा करने लगी तो वो देखना और मगर के छोड़ा वाला था तो लगा पानी ओ तो सामने वो देख लगा तो इतना लगा ना को बस छोड़ना था हा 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 गई छोड़ देता मैं पांच गया साल